उत्तराखंड सरकार ने बच्चों की खांसी के सिरप, कोल्ड्रिफ और डेक्स्ट्रोमेथर्फन की बिक्री पर पूरी तरीके से रोक लगाने के बाद अब बीते मंगलवार को एफडीए ने रेस्पीफ्रेस टीआर सिरप को भी प्रतिबंधित कर दिया है। सरकार ने यह कदम राजस्थान और मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत की घटना के बाद लिया है। साथ ही इस मामले को लेकर अब प्रशासन बेहद अलर्ट मोड पर चल रहा है। प्रशासन ने अब विभिन्न मेडिकल स्टोर और अस्पतालों में छापेमारी कर 49 सैंपल जांच के लिए भेजे हैं। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में जहरीला कफ सिरप पीने से 2 और बच्चों की मौत हो गई, जिससे मध्य प्रदेश में मरने वालों की संख्या 19 तक पहुंच गई है। 3 साल के वेदांत काकुड़िया और 2 वर्ष की जायुषा यदुवंशी का नागपुर में इलाज चल रहा था, जहां उन्होंने दम तोड़ दिया। मामला सामने आने के बाद अब उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल, तमिलनाडु और पंजाब ने इस सिरप की बिक्री और इस्तेमाल पर पूरी तरीके से रोक लगा दी है। वहीं मामले में तमिलनाडु के ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट ने सिरप बनाने वाली कंपनी को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। इस दवा को कांचीपुरम की कंपनी सिरिसन फार्मास्यूटिकल्स बनाती है, जिसकी स्थापना 1990 में केरल में प्राइवेट कंपनी लिमिटेड के रूप में हुई थी। सरकार ने 5 दिन के अंदर कंपनी से जवाब मांगा है। वहीं कफ सिरप बनाने वाली गुजरात की 2 कंपनियों के सैंपल में भी जहरीले डायएथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा ज्यादा मिली है, जिसके बाद गुजरात सरकार को जांच के लिए पत्र भी लिखा गया है। बताते चलें कि भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने एक महत्वपूर्ण एडवाइजरी जारी करते हुए स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि 2 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी भी प्रकार की खांसी की सिरप और सर्दी जुकाम की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए। 2 या 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप देने से बचना चाहिए। दवा देने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। बच्चों में खांसी के ज़्यादातर मामले बिना दवा के ठीक हो जाते हैं। पर्याप्त मात्रा में गर्म पानी पिलाएं, तरल पदार्थ दें और भाप दें। बने रहिए पहाड़ से मैदान की हर खबर के लिए देवभूमि दर्शन के साथ।